इनसे मिलिए, ये हैं मांगाराम। पानी, फल सब्जी, गैस सिलेंडर आदि की डिलीवरी किया करते हैं। आजकल ये बड़ा साहब बनने की प्रैक्टिस कर रहा है। हेलो हेलो हेलो, गुड मॉर्निंग। हेलो गुड मॉर्निंग। माय सेल्फ मंगाराम मंगाराम मंगाराम। नाइस टू मीट यू, नाइस टू मीट यू। क्या है कि कुछ टाइम से बिजनेस बढ़ते जा रहा है और साथ में इनके नखरे। मांगाराम अब सेठ मांगाराम बन रहे हैं। असल बात यह है कि ये आइशर वालों का मिनी ट्रक प्रो 1049 ले आए भैया। लोडिंग ट्रक की ज्यादा थी, वजन मांगेराम का बढ़ता रहा। देखिए तो गैस सिलेंडर की डिलीवरी करते करते खुद ही कैसे हवा में घूम रहा है। तो अब उन्नति की गाड़ी में आपकी बारी। आइशर का नया प्रो 1049 मिनी ट्रक आप ले ही डालो। इसकी लोडिंग भी ज्यादा और माइलेज भी। आप भी कुछ बड़ा करो, बड़ा बनो।